एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। सूचना अनुसार आंध्र उपकूल में अवपात सक्रिय रही भुवनेश्वर कटक समेत विभिन्न स्थान में लगी रही वर्षा। एने क्यों जिले में अधिक अधिक मात्रा वर्षा है, क्यों जिले में यार प्रभाव अधिक रही ताने संपूर्ण अपडेट जाना पूर्व वीडियो लाइक करूँ। जदि आपम चैनल नुआ प्रथम थर देखुए तेज सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखुँ, जहाँफल पाणीपाग सठिक सूचना आपम चैनल माध्यम पाइपर। तेज लेट नक खबर पर नजर पकाइबा। तो वर्तमान जहाँ खबर आसी आंध्र उपकूल में अवपात सक्रिय रही घंटा प्रति 5 किलोमीटर बेगर आगक बढ़ुची। आसंता 24 घंटे उत्तर पूर्व दिगरे गति करिबो। यह प्रभाव में राज्य में वर्षा जारी रही। अधिकांश स्थान में हालुकारु मध्यम धरण वर्षा जारी रही। वर्षा सांगकु ठंडा पवन जोगु शीत अनुभूत होउची। भुवनेश्वर कटक समेत विभिन्न स्थान में लगी रही वर्षा। गत राति तुआकु तुआ वर्षा जो लोक मैंने हंतसंत होती। गाड़ी चलाचल प्रभावित होउची। वर्षा प्रभाव में दिन तापमात्रा बड़ ह्रास पाई। राजधानी तापमात्रा 8.5 डिग्री सेल्सियस कमी। आज प्रबल वर्षा जो 4 जिला को येलो वार्निंग जारी करा जायछि। से गुड़िक हेले गजपति, गंजाम, जगतसिंहपुर एवं केन्द्रापड़ा में प्रबल वर्षार संभावना रही। आज उपकूल ओडिशा रे अधिकांश स्थान में और आभ्यंतरीण ओडिशा रे किछि स्थान में हालुकारू मध्यम धरण वर्षार संभावना थिबा पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। वर्षा लगी रही चाषी को खेतरू पाचिला धान अमलर चिंता घारिछि। जो धान कटा जाइथिला ताकू बोही आनी सुरक्षित स्थान में रखुचंती। सेथिपई आपण माने अलर्ट रुहंतु। आपण माने हम वीडियो को केउ अञ्चल देखुचंती और आपण मानकर अंचलर पाग किपरि रहिछि आपण माने हमको कमेंट माध्यम रे जणांतु। बस यह थिला पाणीपाग लेटेस्ट अपडेट। एही परी पाणीपाग सठिक सूचना जानिबा पई हम चैनल सह जोड़िए रुहंतु। एबे ही सब्सक्राइब करिए ऑन नोटिफिकेशन ऑन कर रखुं, जहाँफल पाणीपाग सठिक सूचना आपण माने हम चैनल माध्यम रे पाइ।